नमस्कार मित्रों, न्यूज़ पॉइंट में आप सबका स्वागत है। इस मौसम खांसी की ना करें अनदेखी। सर्दी के मौसम में खांसी बनी रहती है। अक्सर लोग इसे नज़रअंदाज करते हैं, मगर यही उनकी सबसे बड़ी गलती होती है। सर्दी के मौसम में खांसी से परेशान है तो कुछ बातों का ध्यान रखें। पानी, जूस और शहद के साथ गर्म नींबू पानी से हाइड्रेट रहे। कैफीन और अल्कोहल से बचें। यदि बुखार या तेज खांसी है तो आराम करें। इससे आपके द्वारा दूसरों को संक्रमित करने की आशंका कम हो जाएगी। धुआं और धूल जैसी जलन पैदा करने वाली चीज़ों से बचें। नाक के वायु मार्ग को खोलने के गर्म स्नान या गर्म भाप ले सकते हैं। पेट से सांस लेने का अभ्यास करें। वायरल के बाद की खांसी उपचार के बिना कुछ दिनों या हफ्तों में ठीक हो सकती है। हालांकि किसी गंभीर कारण से होने वाली खांसी के लिए व्यक्ति को चिकित्सक से परामर्श लेना चाहिए। डॉक्टर शारीरिक परीक्षण कर सकते हैं और व्यक्ति से अन्य लक्षणों के बारे में पूछ सकते हैं। वे खांसी की वजह बनने वाले किसी भी अंतर्निहित लक्षण को देखने के लिए छाती के एक्सरे का भी सुझाव दे सकते हैं। साथ ही किसी भी मौजूदा संक्रमण की जांच करने के लिए थूक के नमूने पर परीक्षण करा सकते हैं।